ये फॉल्ट है सोनाटा गाड़ी में, वाइब्रेशन की आवाज़ आ रही थी और बड़ी बेकार आवाज़ आ रही थी। उसने ये देख सकते हैं, ये बेरिंग नहीं डाली, पूरा टेंशनर ये नया डाला, ये भी नया डाला हुआ है, सब कुछ नया डाल के उसने काफ़ी परेशान होकर आया। देख सकते कांड क्या हुआ, ये थ्रेड सही टाइट नहीं थे एक, और ये कल देखो कैसी हुई है। ये बोल्ट देखो किस तरीके से टाइट है, बिल्कुल सही है, ये भी सही है। बस ये देखो ये रगड़ रहा था, हल्का सा टक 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 आवाज़ कर रहा था। इसके थ्रेड दिखाते हैं, ये वाला थ्रेड बिल्कुल ख़त्म हो गया, ये वाला, एक ये और एक ये देखो थ्रेड ख़राब हुआ है। इसकी वजह ये है, इसमें जो बोल्ट है ये दोनों, ये जापानी बोल्ट है, निशान गाड़ी के आते हैं, ये कोरी के बोल्ट है, ये तीनों कोरी के बोल्ट हैं। खाली बोल्ट गलत लगाया और थ्रेड ख़राब हो गया, और इसके थ्रेड में फ़र्क आता है।